जो और आफात का टोला जो हमारे मुल्क पर आ गया है जैसे सैलाब की नज़र में इस पर हमारे बहुत सारे मतलब इंटीरियर सिंध में के पी के में जो पंजाब के एरिया और जो बलूचिस्तान है उसमें कोई भी ऐसा कच्चा मकान भी एक कच्चा मकान भी नहीं बचा तो आप अंदाज़ा लगाएं पच्चीस लाख के करीब उसका अमाउंट नंबर बता रहे हैं कि पच्चीस लाख के करीब घर थे जो तबाह हो गए हैं तो अब आप अंदाज़ा लगाएं कि वो के पब्लिक जो उसकी जो बेघर हुई है उनके जो जो उनके माल मवाद था वो सब ज़ाया हो गया तो क्या कसमा पुरसी की ज़िंदगी वो लोग गुजार रहे हैं हम अपने रहनुमा अपने चेयरमैन की इंस्ट्रक्शंस पर हमने बर वक्त कैंप लगाया हमारे रहनुमा ने भी हमारे चेयरमैन साहब खान साहब ने भी जो है वो अपनी तमाम तर मसरूफियात तमाम सियासी मसरूफियात मतल कर दी हैं उन्होंने यहाँ तक के तमाम जलसे कैंसिल कर दिए जो इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ अभी जारी थे और वो खुद अब उन एरियाज़ में पहुँच गए हैं। और हमें भी हिदायत हैं कि हम अपने अपने इलाकों से जो भी मदद इकट्ठी करके वहाँ तक पहुँचा सकें तो वह पहुँचाएँ और ख़ान के पैगाम को उनकी इमदाद को अपने नज़रिये अपने मामलत के ज़रिए हम वहाँ तक पहुँचाएँ तो हम उसके लिए इधर जमा हैं यहाँ रोड पर बैठे हैं अपने घर बार छोड़ के उन उन लोगों के लिए जो बेचारे जिनके घर बार नहीं हैं तो उम्मीद पर हम दुनिया कायम है उम्मीद हम भी रखते हैं हम तमाम मुख्य रजात से ये दस बजता गुजारिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इस कार खैर में अपना हिस्सा डालें आप चलें हमारे साथ हम अगर आपको किसी सियासी वाबस्ती की वैसे कोई तकलीफ़ है या कोई मुनहरफ है आप तो कोई मुश्किल नहीं है आप हमारे साथ चलें अपने हाथों से दें लेकिन इस किसी इसको न किसी चीज़ की ज़द में ना आने दें ये सिर्फ़ प्योरली प्योरली ये जो है ये ख़िदमत खल के लिए हो रहा है और यही हमारा कॉज है ऊपर अल्लाह हमें देख रहा है नीचे आवाम देख रही है इन हम इस मुसीबत पर बहुत अच्छे से काबू पाएंगे नाजीन बहुत शुक्रिया और मैं कहूँगा कि आफ़रीन इस नौजवान पर जो कि कौमीत फ़िरका वारीत मजहबीत और इन सब से बाला तर हो कि ये तमाम यहाँ पर वॉल्टियर्स मौजूद हैं आफ़्रीन है इनको कि ये अपनी फैमिलीज़ को इस वक्त छोड़ के यानी कि ज़हरा सुबह इन सब लोगों ने अपने ड्यूटीज़ पर भी जाना है और ये उस तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज करके यहाँ पर बैठे हुए हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इन शज़ीज़ वो दिन दूर नहीं है कि इन जो हमारे घर से बेघर हुए हैं हमारे बहन भाई हम इन उनको बहुत जल्द हमारी खैर तो कोई औकात नहीं है करने वाली ज़ात रब की है अल्लाह ताला जो हमें जो मन्ना व सलवा देगा इनशाला हम उन तक पहुँचाएँगे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत जल्द हमारे बहन भाइयों को भी इनशाला बहुत जल्द रिलीफ मिलेगा मजीद मज़ीन यहाँ पर मौजूद हैं तो आइए उनसे भी हम बात करते हैं जी नाजिन यहाँ पर एक ऐसी शख्सियत भी मौजूद है जिनका ताल्लुक़ उससे किसी उससे नहीं है पीटीआई से या उससे नहीं है लेकिन किसी और पार्टी से है, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मौजूद हैं मुझे बड़ी खुशी हुई तो मैंने कहा उनको भी हम ऑनियर करें और उनका भी ये जोश जोशो जज्बा हम आप तक पहुँचाएँ असल वाईम सलाम दोस्त कैसे हैं आप लोग अल्लाह का शुक्र मुझे बहुत खुशी हुई कि हमारे मोहल्ले के ज़्यादातर नौजवान यहाँ मौजूद हैं ये कुदरती आफत है इसका मुकाबला हम सबको मिलकर करना है और अपनी आमदनी में से जो भी हजब तोफ़ी हो उन गरीब लोगों की उन मुसीबत में घिरे हुए लोगों को देना चाहिए तो मैं यहाँ पर इजहार यकजहती करने के लिए अपने दोस्तों के साथ अपने मोहब्बत करने वालों के साथ कि हमारा इस वक्त एक मोटिव है उनकी मदद करना और हम सब उसके लिए एक यकजा हैं कोई सियासत नहीं बिल्कुल सिर्फ सिवाए इंसानी मोहब्बत का बहुत बहुत ये भी आपका नाम क्या आपका नाम पूछ डॉक्टर एयाज डॉक्टर साहब ये बताइएगा किस जमत से वापस की ये भी जरा हमारे को आ, मैं वैसे तो जमत इस्लामी से मुतािर हूँ उसी के लिए थोड़ा सा काम करता हूँ हज़ब तोफ़ी बहुत शुक्रिया जाजीन जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि अलहमदिल्ला यहाँ पर कौमियत फ़िरका पार्टी सियासत सब को तर्क करके अलहमदुल्ल यहाँ पर ये यकजा है ये बहुत खुशी की बात है और ख़ुशाइन बात है तो मज़ीद एक हमारे एक और डॉक्टर साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं ये भी बड़े पेश पेश रहते हैं बड़ी खदमात में जो है ना वो आगे आगे रहते हैं तो इनसे भी हम बात करने की कोशिश करते हैं कि ये क्या कहना चाहेंगे असल वालेकुम अल्लाम फवाद भाई कैसे हैं खैरियत से आपका नाम बता दीजिए जी मेरा नाम डॉक्टर मोहसिन सईद है डॉक्टर साहब क्या कहना चाहेंगे मैं कहना चाहूँगा कि ये जो आज कुछ हो रहा है ये माशा एलियान कराची की तारीख ही जो है वो रिपीट की जा रही है हमेशा पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई मसला खड़ा हुआ है चाहे वो सैलाब हो चाहे वो जलजिला हो कराची एलियन कराची ने हमेशा बढ़ चढ़ के जो है अपने एलियान वतन का साथ दिया है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह ताल हमें इस काबिल बनाया है कि हम कराची वाले लोगों की मदद कर पा रहे हैं हमें इसके लिए बढ़ चढ़ के काम करना चाहिए हमारी यू सी नाइन के लोगों से मैं अपील करता हूँ कि हमारे सोसाइटी uh, के अपने ईमानदार लोग जो यहाँ पे मौजूद हैं आप उन पर अतबार कर सकते हैं आपके अपने लोग हैं आप उनका साथ दें आप खिदमत करें और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हाबिल है कि हम लोगों की मदद कर सकते हैं खुदा न खासा ये वक्त जो आज सिंध पंजाब जनूबी पंजाब के लोगों के ऊपर आए बलोचिस्तान के लोगों के ऊपर आए वो वो कल को कराची वालों पर भी आ सकता है अल्लाह न करे अल्लाह ना करे सदक़ा बलाओं को टालता है और सदका बलाओं को टालने के लिए आज हमें देना है ताकि कल को हम भी इन बला और का सामना ना करें बहुत शुक्रिया जी नदीन इसी के साथ हम अपनी वीडियो का अख्ताम करते हैं और एक नए जज्बे के साथ और हम इन उम्मीद करते हैं कि जो वीडियो है ये आपको पसंद आई होगी मज़ीद एक मेरे ख्याल मुकर और हैं जिनका मुझे कहा जा रहा है कि उनका भी जो है वो मौकाफ़ो है वो ज़रूरी है तो आइए उनसे भी हम बात करते हैं असल वाईकुम असलम ज़त आपका नाम अशरफ मेरा नाम है जी क्या कहना चाहिए इन्ना इन्ना व इाह राज अल्लाह इनको हमारी जो भी कौम को जितनी मुश्किल आई है इस पर नमलबल बेहतर दे और इस मुश्किल घड़ी में अल्लाह इनका साथ दे कराची के हलिया लोग लो बहुत कोपरेटिव हैं इन श्ल्ला तला किसी नस्ली तसब के बग़ैर जितनी हो सके जो हो सके मदद करें इस मुश्किल घड़ी में हम सबको इन इमदाद देने की ज़रूरत है जो भी घर में राशन ये वो जो दे सकते हैं देना चाहिए ये क्योंकि किसी और नहीं हमारे ही भाई हैं हमारे ही मुसलमान भाई हैं और हमें इंसानियत के नाते इन सब की मदद बेहतरीन तरीके से करनी चाहिए सर बहुत शुक्रिया अच्छा नजीन अभी अभी हमें एक दोस्त ने बताया है कि और बड़ा खुशाइन उन्होंने एक बात बताई है मुझे और मुझे ये खुशी हो रही है शेयर करते हुए जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि सियासत फ़िरका वारीत मजहबियत कौमियत को तर्क करते हुए अलमद ये कॉज का काम किया जा रहा है अभी मुझे ये पता लगा है कि अलहमद ला यहाँ के जो यू सी नाइन की जो पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट्स हैं उन्होंने अलमदिल्ला एक हैंडसम अमाउंट भी यहाँ पर जो है वो दी है इनको और कुछ डोनेशन भी वो यहाँ पर देखे गए हैं मतलब वो इमदाद के लिए उसमें कपड़े वगैरह भी हैं और कुछ साजो सामान भी है ज़रूरत का बहुत खुशाइन बात है और मैं उनके तहे दिल से मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और मैं उनको सलाम पेश करता हूँ उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी बढ़ चढ़ के इसमें ज़रूर हिस्सा लेंगे बहुत शुक्रिया जी नाजिन मैं आपसे एक और बात आखिर में कह, कहना चाहूँगा कि इस सड़क के ऊपर या यूसी नाइन में किसी भी पार्टी का कैंप हो चाहे वो पीटीआई पी का हो पीपल्स पार्टी का हो टीएलपी का हो जमात इस्लामी का हो या एक्स वाई जेड किसी का हो नाजीन हर हर बंदा अपना ही भाई है अपना ही दोस्त है अपना ही साथी है तमाम के साथ बढ़ चढ़ के हिस्सा लें ताबन करें क्योंकि ये कॉज एक है मकसद एक है उम्मीद करता हूं कि आप इस कॉज़ में इस जो नेक नियति है हमारी इसमें ज़रूर हमारा साथ देंगे बहुत शुक्रिया